everyone, my name is Rishabh Nagpal and in today's video I'm gonna take you to another restaurant in Montreal downtown जिसका नाम है Dirty Dogs, which is a very famous restaurant in the heart of city Montreal. And वहाँ पे जाके हम डिश जो टेस्ट करने वाले हैं आज उसका नाम है Poutine, which is one of the most iconic dish in the Quebec and as well as Montreal. So let's go, we're gonna taste that. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I तो यहाँ पे Poutine की कितनी वैरायटीज़ हैं, मतलब ऑलमोस्ट एक पेज मेन्यू का सिर्फ Poutine ही है, रेंजिंग फ्रॉम चिकन Poutine, चीज़ Poutine एंड एवरीथिंग। अभी हमने किस चीज़ का ऑर्डर प्लेस किया है, हमने ऑर्डर किया है मैक चिकन Poutine जिसमें कि चिकन नगेट्स, मैक्रोनी, चीज़, फ्राइज, ग्रेवी एंड एवरीथिंग। सो वी हैव ऑर्डर दिस एंड वी आर वेटिंग फॉर आवर ऑर्डर। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट हमने 2 ड्रिंक्स ऑर्डर करी हैं जिसके डिस्क्रिप्शन में आपको आ जाएगा। I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the आप देख सकते हो कि हमारी डिश हमारे सामने रेडी हो चुकी है। तो ये है हमारी मैक चिकन Poutine और इसको मैं थोड़ा सा आपको बता दूँ कि इसमें क्या क्या इन्होंने स्पेशल इंग्रेडिएंट्स डाले हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इन फ्राइज़ की। ये जो फ्राइज़ हैं ये बहुत ही अलग तरीके से बनाए जाते हैं जो कि हम मैकडी या बर्गर किंग में खाते हैं। दे आर यूजली डबल फ्राइड। पहले इनको फ्राई करके फ्रीज़र में स्टोर कर देते हैं एंड देन दे फ्राई सो दैट दे आर क्रिस्पियर ऑन द आउटसाइड एंड अ लिटिल टेंडर एंड सॉफ्ट ऑन द इनसाइड। एंड अब मैं अगर बात करूँ इसके अलावा और क्या क्या है हमारे मैक चिकन Poutine में, ये मैक्रोनी है, चीज़ है, अपार्ट फ्रॉम दैट वी हैव चिकन नगेट्स ओवर द टॉप एंड जो कि स्पेशल इसका हाईलाइट होता है Poutine ग्रेवी। यू कैन सी दिस ब्राउन ग्रेवी विच इज़ पोर्ड टोटली हॉट ऑन द चीज़ कर्ड्स और उसकी वजह से आप देख सकते हो कि ये जो चीज़ कर्ड है ये भी प्रॉपर मेल्ट हो चुका है और इसको टोटली हम ब्लेंड करके खाएंगे। लेट मी जस्ट टेस्ट इट एंड टेल यू गाइस हाउ इट इज़। यम्मी, इट्स टोटली वर्थ योर पेनी। तो अगर आप डाउनटाउन में हो तो स्पेशली मॉन्ट्रियल में बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे बहुत अच्छा Poutine मिलता है, लेकिन अगर आप डाउनटाउन में तो डर्टी डॉग्स इज़ अ प्लेस टू गो एंड स्पेशली बिग मैक चिकन Poutine मस्ट ट्राई। सो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो क्यूबेक का Poutine है इज़ कंसिस्टिंग ऑफ 3 मेन इंग्रेडिएंट्स विच इज़ फ्राइज, चीज़ कर्ड्स एंड ग्रेवी। और यहाँ के जो रेस्टोरेंट्स है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम उन्होंने धीरे धीरे इसको अपने हिसाब से ऑल्टर किया और वो अलग अलग इंग्रेडिएंट्स ऐड करते रहते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे चिकन नगेट्स एंड मैक्रोनी एंड चीज़ ऐड करवाया टू ऐड मोर फ्लेवर। सो यू कैन गो टू एनी रेस्टोरेंट एंड कस्टमाइज योर Poutine इन योर ओन वे। सो गाइस एक टिप मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि यहाँ पे 4 to 8 PM every day there is an happy hours wherein you will be getting 2 drinks for the price of 1। तो मैं ये हाईली रिकमेंड करूँगा लोगों को कि आप शाम को 4 से 8 के बीच में आओगे तो आपको 2 ड्रिंक्स के लिए 1 का पे करना पड़ेगा एंड यू विल गेट एन अमेजिंग फूड टू। सो गाइस डू विजिट दिस प्लेस एंड जिसमें हमने टेस्ट किया मॉन्ट्रियल की मोस्ट आइकॉनिक डिश जिसका नाम है Poutine और मॉन्ट्रियल के डाउनटाउन के एकदम सेंटर में डर्टी डॉग्स रेस्टोरेंट में। तो हाईली रिकमेंड दिस प्लेस फॉर यू टू कम एंड आप इसमें हैप्पी आवर्स का भी ज़रूर फ़ायदा उठा सकते हो विच इज़ 4 to 8 PM एवरी डे एंड यू कैन गेट 2 ड्रिंक्स फॉर द प्राइस ऑफ 1। फॉर नेक्स्ट वीडियो काइंडली सब्सक्राइब एंड लाइक दिस चैनल एंड स्टे ट्यून्ड। बाय।